एक गाय अपने खेत में बड़े प्यार और मेहनत से काम करती थी। वह अपनी देखभाल से खेत में ढेर सारे केले उगाती थी। एक दिन अचानक एक भालू वहां आ गया। भालू ने खेत में घुसकर कई केले तोड़ दिए और नुकसान पहुंचाने लगा। जब गाय ने यह देखा, दोनों के बीच बहस और झगड़ा हो गया, लेकिन भालू ताकतवर था और उसने गाय को हरा दिया। गाय समझदारी से काम लेते हुए तुरंत पुलिस को बुलाया और पूरी घटना बताई। पुलिस ने तुरंत आकर भालू को पकड़ लिया और उसे उसकी गलती की सजा दी।